पेट कुकराइन सरफ था कैसे, इन सब की वीडियो को देख के लगता होगा ऐसी एडिटिंग तो मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन जब एडिट करते हो तो कुछ और ही निकलता है। द रीजन इज साउंड इफेक्ट। तो सब बड़े क्रिएटर अपने वीडियो में ये सब साउंड इफेक्ट का यूज करते हैं। तो अगर आपको साउंड इफेक्ट का पैक चाहिए तो फॉलो करके कमेंट कर देना, साउंड आपके डीएम में चल जाएगा।